Desi Web USA, the perfect dose to your entertainment. हेलो गाइस, नमस्कार। मैं हूं उर्मिन आपके साथ एंड वेलकम टू साउंड चेक विद मी। आज हमारे साथ ऑन देसी वेब यूएसए एक ऐसे शख्स मौजूद है जिनका म्यूजिक भले ही इंडिया में बन रहा हो बट इट ट्रैवल्स एंड इट ट्रैवल्स faster than the speed of light because he is that awesome, shining always Amal Malik today. Hi Amal, कैसे हैं आप? Hi Urmin, and thank you so much इतने amazing introduction के लिए, and I'm happy that we're doing something for the US listeners and fans, so it feels good. What's happening? I hope all good. Yes, I'm fine. I hope you're also doing good and are safe. अब तक तो हूँ, अब तक बचा हुआ हूँ। चलो भाई, ये भाई टचवुड ऐसे ही आपकी हेल्थ रहे और ऐसे ही कमाल का म्यूजिक रहे। अमाल, यू नो यू हैड सच अ ब्यूटीफुल जर्नी। आई थिंक आप एक वन मैन आर्मी हो जिनके आसपास इतना टैलेंट है और उसी टैलेंट के साथ आपने बहुत सारे खूबसूरत गाने कंपोज किए हैं इन द इंडस्ट्री। टेल मी, हाउ डज इट फील यार टू हैव सच ग्रेट फैन फॉलोइंग? योर हैशटैग अमालियंस इज जस्ट so huge. I think I always say this: we the blessed music. मुझे नहीं लगता कि it is just me. Obviously बहुत सारे लोगों के efforts भी है, मेरी team भी है, and my parents and Arman and lots of blessings from my grandfather. सब कुछ मिला के मुझे लगता है together जब आता है तो फिर एक गाना अच्छा बनता है. So I'm just grateful. मैं try करता हूँ कि हर गाना पिछले गाने से better हो. बाकी इतना नहीं सोचता हूँ मैं. तो I'm glad कि ऐसा हो रहा है. वेल टोटली हो रहा है ऐसा। एंड क्वाइट रिसेंटली आपका एक गाना जो आया है, इट्स अगेन यू नो प्रॉब्ली टैग्ड एज द लव एंथम करंटली। एंड क्या खूबसूरत गाना है, इतने सही मौसम में आया है। सो टेल अस समथिंग अबाउट क्या किया है तूने। तो ये बहुत ही एक फनी तरीके से मेरे पास आया. इट्स लाइक अ बूमरैंग. मैंने छोड़ दिया था. आई डिड ब्रोकन बट ब्यूटीफुल सीजन 2 मैंने किया, एंड देन आई वाज लाइक चलो सीजन 3 जब आएगा विल डू समथिंग. एंड तो मेरे पास आया भी ये प्रोजेक्ट इन अराउंड नवंबर दिसंबर. एंड एक हार्ट ब्रेक, हार्ट रेंचिंग उम्मीद थी मुझसे कि ऐसा कुछ मैं बनाऊंगा. एंड लोग मुझसे यही उम्मीद करते कभी कभी, क्योंकि मैंने ज्यादा इंटेंस गाने बहुत कम उम्र में दे दिए. सो बट आई टोल्ड द डायरेक्टर जो प्रियंका है कि मैं इस माइंडसेट में नहीं हूँ अभी. अब भी मैंने तू मेरा नहीं मेरा एक सिंगल किया है, एंड वो भी ऐसी सब स्पेस में है. एंड मैं इस स्पेस में बहुत टाइम तक रह चुका हूँ. अब मैं इस स्पेस से और जिंदगी में भी इस माइंडसेट से, यानी आई वांटेड टू बी मोर चिल एंड मूव आउट ऑफ ऑल दिस डार्क स्पेसेस. एंड आई डोंट वांट टू, आई वाज नॉट इन दैट जोन. आई वाज just enjoying my life. न्यू ईयर शुरू हो रहा था एंड आई वाज लुकिंग फॉरवर्ड टू माय प्रोजेक्ट्स. तो मैंने बोला मैं नहीं कर पाऊंगा, आप किसी और से ये हार्ट ब्रेक वाले गाने करा लो. तो दे वर लाइक ओके, we'll see, but please like send us something. पर मैं भेजना भूल गया. एंड 3-4 months later she and Neeraj, who was the EP on Kabir Singh, वो मेरे दोस्त हैं, and he's the producer of this show. तो Broken is completely produced by 2 people, mainly 3, Sarita, Ekta and Neeraj Kothari. तो नीरज के कान बहुत अच्छे हैं, and he chose Akhil, me and Vishal, his friends and composer team from Kabir Singh. So we did season 2, and season 3 में he like 20 days back ये बात हुई कि सब गाने हो गए, पर आई स्टिल वांटेड टू डू वन. एंड तूने बोला था कि सैड गाना नहीं, कुछ अलग करना है. बोला हाँ, आई ट्राई. एंड ये ब्रीफ मुझे उसने दी कि इट्स रीकिंडलिंग ऑफ रोमांस, एंड इट्स आफ्टर अ ब्रेकअप. How you maybe move on or meet that person again and you see them in a different light. तो कहीं ना कहीं वो इमोशंस और नॉस्टैल्जिया वाला गाना है. इस खूबसूरत गाने को जरा सुने आपकी आवाज में। बन के लहर तू आई, रूह से यूं टकराई, सदियों से था इस पल के लिए बेकरार. क्या किया है तूने, क्या किया है तूने, क्या किया है तूने मेरे जो
खोने लगा हूँ फिर से, खोने लगा हूँ खुद से, क्या किया है तुमने मेरे यार। दोनों का मैशअप दोनों सीजन्स का गा दिया Ah, मैंने. too cool, yeah. Really, really, really too cool. Amal, let me just go ahead and say this कि आज के जमाने में you know if there would be any other composer वो अपने आप को डाउट करता कि इतनी सिंपल धुन बन गई है, इतने इतने वेरिएशंस नहीं ला पा रहा हूँ, शायद मुझे कुछ और ऐड करना चाहिए, शायद I should just mix it with more arrangements and more instruments. I love that you have that confidence in your melody, in the lyrics, in the voice, and with everything that you create कि नहीं यही है और मैं इससे संतुष्ट हूँ, जो बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है शायद, इसीलिए वो गाना जो है वो इनोसेंटली स्पेशल बन जाता है. आई थिंक बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये कि यानी नॉट टू गाइड एवरीवन, सबके अपने तरीके हैं एंड एवरीवन, यानी आई वाज नॉट इंटेंडिंग, यानी मैंने म्यूजिक शुरुआत पहले तो की टू प्रूव अ पॉइंट कि चलो मैं डब्बू मलिक का बेटा हूँ एंड आई वांट टू मेक हिम प्राउड एंड गिव हिम ऑल दैट ही डिजर्व्स. बट मेरे से ऐसा म्यूजिक बनते गया कि आई रियलाइज कि इट डजंट नीड मोर देन अ सर्टेन अरेंजमेंट. मेरे ये आदत डांस ट्रैक्स में मैं थोड़ा ओवरडू कर देता हूँ क्योंकि उसमें वो मिर्च मसाला जरूरत तड़के है. जो भी डायरेक्टर प्रोड्यूसर मांगते हैं, दैट इज पार्ट ऑफ इट. बट अच्छे रोमांटिक गाने को ज्यादा आप ओवरशैडो कर दोगे इफ यू पुट टू मच इनटू इट. सो कहीं ना कहीं इंस्पायर्ड इवन इन अ सॉन्ग लाइक चले आना, आई वुड से, व्हिच इज माय बिगेस्ट इन फिल्म्स as of now in numbers and lots of streams also. 700 million streams गया. तो मैं एनालाइज कर रहा था कि इतने, यानी वीडियो 300 मिलियन पे बट ऑडियो स्ट्रीम 700 मिलियन पे उस गाने का. सो आई वाज लाइक व्हाट इज इट दैट वर्क्स फॉर देम, क्योंकि सब होने के बाद भी 40 पीस यानी 25 पीस ऑर्केस्ट्रा है, 4 ढोलक है, 3 तबले हैं, अंकुर मुखर्जी गिटार्स है, रोलैंड है, लाइव बेस है, सब. बट एंड में वो जो फ्लूट भी है नवीन हैज प्लेड, बट अरमान की आवाज और एक एक लिरिकल वर्ड का बैलेंस और मिक्स इतना क्लीन है कि एवरीवन, द एनवायरनमेंट इज जस्ट हेल्पिंग, एवरीथिंग Yeah, एल्स इज फोकस्ड ऑन कि क्या बोलना चाहता है गाना. अगर आप गाना कुछ बोलना चाहता है और आप उसको रोक देते हो तो पब्लिक तक कनेक्ट नहीं होता है. that's so Like true, I so listen to others' music also like that. I'm like, what is this song trying to tell me? If I'm getting distracted कि अरे beat अच्छी आ गई और मैं lyric खो दिया in a ballad, so then the song gets distracted. Then it doesn't remain. तो you मैं want to sing कोशिश a few करता ऐसे ही lines, करना. you want to sing a few lines of Of चले आना. of okay. जुदा हम हो गए मानो, मगर ये जान लो ना, हो जुदा हम हो गए मानो, मगर ये जान लो जाना, कभी मैं याद आऊं तो चले आना, चले आना, तुम्हें मैं भूल जाऊंगा, ये बातें दिल में ना लाना, कभी मैं याद आऊं तो चले आना, चले आना. था कौन मेरा एक तू ही था, सांसों से ज्यादा जो जरूरी था, तेरे लिए मैं कुछ नहीं लेकिन मेरे लिए तू मेरा सब कुछ था, नहीं जाना भुला करके ये बातें तुम ही कहते थे, रही खुशियां नहीं मेरी कि तुम भी वक्त जैसे थे, तुम्हारा था रहेगा भी, करे क्या दिल है दीवाना, कभी मैं याद आऊं तो चले आना, चले आना. ओ, Lovely, lovely.
So tell me, like I was asking, कि sound check तो आपके band का होता है, but is there something that you do before you go up on stage? What's like Amal Malik's routine? I will have ठंडा पानी, Red Bull, ऐसी What? चीजें भी. Yeah. I've never followed any कि आप गर्म पानी पियेंगे, हाँ. अब बड़ा अच्छा परफॉर्मेंस होगा, गले को ऐसे नहीं, थोड़ा. वो होता है ना कुछ 15 मिनट पहले धीरे बात करना है, फिर गले को ऐसे मसाज वगैरह. You don't do all of that? ये सब आई थिंक अरमान करता है. मैं बिल्कुल नहीं करता हूँ. I just want to tell everybody who's watching this, you all should know this, that Amal Malik, if he says that he sleeps, it's shocking. ये breaking news हो सकता है, because he barely sleeps. He barely sleeps, especially when his songs are going to come out. एक बहुत बड़ी फिल्म आ रही है. This man is just like awake. Because तभी मुझे I think I have to be there to share all the posts also of my fans. और इतने अच्छे creatives और क्या बनाते पूरी रात. And कहीं ना कहीं रेस्टलेसनेस नहीं, एक्साइटेड होता हूँ मैं कि अरे 2 दिन बाकी है, मैं 3-4 बार और मिस चेक कर लूंगा, कुछ चेंजेस बोल दूंगा. इस बार तो एंड में 3-4 बार लाइन बदल भी गई थी, तो अरमान और पलक वो कंफ्यूज, लाइक अरे मास्टर तो चला गया, मैं रोक रहा हूँ, वापस जाओ, ये लाइन अच्छा नहीं आया. तो ऐसी सब चीजें चलती रहती है. But again, यार, like there is some different vibe that comes जब आप एक romantic गाना बनाते हैं. और ये जैसे मैंने start में कहा, this has already been given that tag of love anthem. It's just so beautiful. पलक, अरमान coming together, बस है यार, कुछ अलग है, बन जाते हैं कुछ ऐसे गाने. मैं भी मानता हूँ, मैंने कुछ यानी इसमें मेहनत पोस्ट में की है. गिटार्स एंड वैभव पानी जो एक प्रोड्यूसर है, who's part of the Yellow Diary band also, he has worked with me on that song. So एक अच्छा indie sound भी है, because it's a web series and I didn't want it to be too filmy, but they wanted that little cinema vibe. तो I think अरमान and पलक ने लास्ट हुआ आज पहली बार किया था मेरे साथ, और उसके बाद we never did a song. साथ में उन लोग ने की है, but मुझे लगता है दोनों एक दूसरे को इतना अच्छा कॉम्प्लीमेंट करते हैं. दे आर लिटरली द मेल एंड फीमेल ट्विन ऑफ ईच अदर. मुझे लगता है, द वे दे टेक देयर सॉन्ग्स आल्सो, द एफर्ट्स. 15 बार गाएंगे जब तक मैं खुश नहीं हूँ. कभी कभी मैं खुश हूँ तो खुद उन लोग बोलते हैं कि हमें नहीं पसंद. सो आई थिंक दे आर रियली हार्ड वर्किंग. अच्छा, ये बताइए कि यूएस से क्या यादें जुड़ी है? डू यू रिमेम्बर एनी शो परफॉर्मिंग देयर जो आपको हमेशा हमेशा याद रहा? आई थिंक मेरा पहला शो था अमेरिका में, सैन फ्रांसिस्को, विद अरमान, एंड इट वाज अ वेरी बिग फेस्टिवल, सच अ बिग स्टेडियम, इतने सारे लोग. एंड इससे पहले मैंने इंडिया में भी ज्यादा यानी शोज नहीं किए थे, बिकॉज मैं इधर ही हूँ, देखो जहाँ पे वो ऐसे ही एक स्टूडियो में, पहले ये घर नहीं था, इट वाज माय ओल्डर हाउस, बट मैं हमेशा स्टूडियो किड रहा हूँ. तो मैं और Yash also has a special connection to Broken. He did that first season with Papon and he did Lauटे नहीं. बहुत ही beautiful गाना. तो मेरे हर शो पे Yash होता है मेरा co-singer, and sometimes on Arman's and my shows together, when it's a longer concert, Yash joins us. तो एक जगह थी पहले तो मुरादाबाद, जहाँ पे I met some US fans, because some people had come, extended family had come to stay there, and उनके किसी इवेंट वाले लोगों के रिश्तेदार थे. And I realized कि American brought up Indian kids are listening to this music, and 13-14 years के थे. तो I was like, चलो अच्छी बात है, someday we'll go to America. Now let's see what happens in India पहले. मुझे कभी वो पता नहीं था कि मेरे गानों की वैल्यू क्या थी या सक्सेस कितना था, because the time I started we were not seeing all these numbers and all these things. वो अभी शुरू हुआ है. उस टाइम पे सुनने आता था तो गाना यानी चल रहा है. So when I went backstage and Arman started with tum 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 hero का start, सिर्फ उस riff पे I heard 3,000-4,000 people का concert था, and screams, and मुझे shivers हुए. I was like, first time, damn, एक studio, छोटा सा studio मुंबई में ये बना था, and वहां से यानी इधर तक आ गया. That's big. I never even thought US or whatever till I met these kids. And then cut to San Francisco happened and the same song started, and 8,000 people, 10,000 people screaming for that riff, just the riff. And even sometimes मैं lucky हूँ that मेरी team भी obviously of producers with me, and मेरा एक approach है कि हम लोग सिर्फ lyric melody के अलावा जो बाकी themes भी है, like
Yeah, dang, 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 Yeah, dang, dang. वही And important है. even इन Oh, सब चीजों में लोगों को ऑलरेडी गाना पता चल जाता है एंड आई हियर दैट होल यूफोरिया हैपेंस. तो आई वाज एट सैन फ्रांसिस्को और ये मेरा पहला इंटरनेशनल शो था विथ माय ब्रदर. अकेले तो हमने अलग अलग जगह किए थे बट इन अमेरिका अमल अरमान लाइव हैपेंड एंड वन ऑफ माय बेस्ट एक्सपीरियंसेस. यानी मैं इतना कूदा हूँ, इतना नाचा हूँ, पता नहीं क्या क्या किया है. आउट ऑफ द वे आउट एक्सट्रोवर्ट हो गया हूँ, स्टेज पे पागलों जैसे कूदा हूँ. And I just enjoyed my success, global success, I would say, as just a, maybe people at that time wouldn't know my face, but my music had hit borders which I never thought only. So मेरे लिए इतनी बड़ी जीत थी वो. And my dad also was like smiling on the side when Suraj Dubai played, and I was looking at him, I was like, look at this, like what's happening? what a It's the feeling! What dream. a feeling! So let me Amazing. give you a situation. Let me paint a picture for you. Right now, सब कुछ खुल चुका है, and Amal Malik gets to perform in the US. Stage Yeah. पर Amal है. What is this one song you would want to sing right now for all your fans? I think Gai सबसे do. Don't say it. Actually, just sing it. सबसे यानी इन recent times obviously बहुत सारे मेरे गाने आए बट सबसे ज्यादा जो लोग अब तक मुझे यानी they look at me and they used to at one point say सूरज डूबा है but now they look at me and they say कौन तुझे. So Oh. I think everyone relates to this, कि एक दुनिया में everyone has someone, a mother, a father, a friend or a lover who will say कौन तुझे प्यार करेगा. तू आती है सीने में जब जब सांसें भरता हूँ तेरे दिल की गलियों से मैं हर रोज गुजरता हूँ हवा के जैसे चलती है तू मेरे रेत जैसे उड़ता हूँ कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करता हूँ. ओ, ए, आ, ए, आ. Thank you, thank you. Just always a pleasure. I mean, every time I meet you, every time I listen to your music, Amal, एक Always अलग a हरकत. always a happy day when I meet Urmini, even if it's from far or camera या दूर. मैं उसको हाय भी बोलता हूँ तो मेरा दिन अच्छा जाएगा. Everyone should know she's the sunshine girl. Ah, just too sweet. You're just too sweet, and I'm really glad that I know you as a person. Not just Same. because of your music, but for the really kind individual that you are. Amal, I'm glad कि आप जिस तरीके से है उसी तरीके का म्यूजिक और आप क्रिएट करते हैं. I'm so happy that you are at it doing such great work and you have so much of fan following not just in India but all abroad everywhere, man. So thank you once again. I have one final question जो मुझे पूछना है and we'll make it quick. बर्थडे के क्या प्लान्स हैं? Phone off, Instagram, Twitter off, ग्रेड से ऑफ. थोड़ा इस बार यानी तब तक मुझे थोड़ा ये प्रमोशन और ये सब करना पड़ेगा. मे बी इफ अ सॉन्ग रिलीजेस. So the next one that might come, maybe, यानी अभी देख रहा हूँ. There's one song I've done as a music supervisor again for Yash. Oh, lovely. And I had done Nai Jeena with him for Viral Originals where I supervised the whole track. Now I'm doing another song for Sony. So I'm looking into the lyrics and production सही हो रही है, live arrangements and पूरा एक project create कर रहा हूँ so that I can work with younger people and support them also. मेरा एक dream है कि I just don't bring myself up. जितने talented है उनको भी एक chance मिलना चाहिए. Happy birthday in advance from Desi Web USA.
to all the listeners of Desi Web and to all the Amalians, Armalians, Palakians, Sidharts, जितने लोगों ने क्या किया, तूने को इतना प्यार और इतना सम्मान दिया, thank you. Thanks, Amal. Thanks. Take care. Thank you so much. Bye. Desi Web USA. The perfect dose to your entertainment.